बच्चों ये देखो, ये हमारा HMT ट्रैक्टर है और इसकी ट्रॉली है। और ये हमारा फोर्ड ट्रैक्टर, उसकी भी ट्रॉली है। बच्चों ये स्वराज ट्रैक्टर है, लेकिन स्वराज ट्रैक्टर की ट्रॉली नहीं है। चलो बच्चों, आज हम अपने स्वराज ट्रैक्टर की ट्रॉली को लेकर आते हैं। चलो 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 ड्राइवर, हम स्वराज ट्रैक्टर के लिए न्यू ट्रॉली लेने चलते हैं। चलो चलो ड्राइवर, हम HMT ट्रैक्टर को लेकर चलते हैं। बच्चों हम स्वराज ट्रैक्टर के लिए ट्रॉली ले आएंगे। चलो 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 ड्राइवर। चलो चलो, ध्यान से आना। अरे अरे, रुको रुको ड्राइवर रुको। बच्चों ये देखो, ये तो मुझे ट्रॉली लग रही है। चलो बच्चों देखते हैं ये ट्रॉली कौन सी है। चलो चलो, देखो देखो बच्चों, ये तो बहुत ही सुंदर ट्रॉली है। बच्चों ये देखो, ये भी बहुत सुंदर ट्रॉली है। लेकिन बच्चों ये ट्रॉलियां तो स्वराज ट्रैक्टर में फिट नहीं होगी, क्योंकि बच्चों ये ट्रॉलियां बहुत छोटी है। चलो बच्चों, हम इनको अपने साथ लेकर चलते हैं। चलो चलो, हम इनको ट्रॉली में लोड कर लेते हैं बच्चों। ये देखो बच्चों, और अब हम आगे चलते हैं। चलो ड्राइवर, चलो चलो। चलो चलो ड्राइवर, जल्दी चलो। चलो चलो। अरे अरे, रुको रुको ड्राइवर रुको। ये देखो बच्चों, यहाँ तो पानी वाला कितना बड़ा खड्डा है। देखो देखो बच्चों। और बच्चों देखो, इस खड्डे में तो दो दो ट्रैक्टर गाड़ियाँ पड़ी हुई है। चलो बच्चों, हम इन ट्रैक्टर गाड़ियों को बाहर निकाल देते हैं। चलो बच्चों ये देखो, ये तो HMT ट्रैक्टर है। देखो देखो कितना सुंदर है ये HMT ट्रैक्टर। चलो बच्चों, हम इसको बाहर निकालते हैं। चलो चलो। अरे बच्चों ये देखो, ये तो जॉन डीयर ट्रैक्टर है। देखो देखो बच्चों, जॉन डीयर ट्रैक्टर कितना सुंदर है। अरे बच्चों, जो ट्रॉलियां हमें रास्ते में मिली थी, वो शायद इन्हीं ट्रैक्टर गाड़ी की ट्रॉली है। चलो चलो बच्चों, हम इसमें अटैच करके देखते हैं। चलो ये देखो बच्चों, ये ट्रॉली तो HMT ट्रैक्टर में फिट हो गई। चलो देखते हैं दूसरी ट्रॉली। ये देखो बच्चों, ये ट्रॉली जॉन डीयर ट्रैक्टर की है। ये देखो, ये तो इसमें भी फिट हो गई बच्चों। देखो देखो कितनी सुंदर लग रही है ट्रैक्टर गाड़ियाँ। चलो बच्चों, अब हम आगे चलते हैं। हमें हमारे स्वराज ट्रैक्टर के लिए न्यू ट्रॉली लेनी है। ड्राइवर आपको ध्यान से आना होगा, इस पानी वाले खड्डे में कहीं फंस मत जाना। चलो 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 ड्राइवर, ध्यान से आओ। चलो चलो, ध्यान से आओ, इस पानी वाले खड्डे को पार करना होगा। अरे अरे बच्चों ये देखो, हमारा HMT ट्रैक्टर कहीं फंस ना जाए। चलो, अरे अरे थोड़ा ताकत लगाओ। चलो चलो, ध्यान से आओ। चलो चलो, कोशिश करो ड्राइवर, ट्रैक्टर बाहर आ सकता है। चलो चलो। ये देखो बच्चों, HMT ट्रैक्टर तो बाहर आ गया, लेकिन बच्चों ट्रॉली कहीं फंस ना जाए। चलो चलो ड्राइवर। अरे अरे, ये देखो बच्चों, ट्रॉली भी बाहर आ गई। तो बच्चों, हमारा HMT ट्रैक्टर तो बाहर आ गया। चलो बच्चों, अब हम आगे चलते हैं। चलो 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 ड्राइवर, जल्दी चलो। चलो चलो ड्राइवर, आजो आजो ड्राइवर आजो। अरे अरे, रुको रुको ड्राइवर रुको। अरे बच्चों ये देखो, यहाँ तो आगे पत्थर आ गए। और देखो देखो बच्चों, कितना बड़ा पुल है ये। बच्चों अब हम अपने HMT ट्रैक्टर को कैसे लेकर जाएं आगे। चलो ड्राइवर, बड़े ही ध्यान से इस पुल को पार करना होगा। चलो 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 ड्राइवर, बड़े ध्यान से इस पुल को पार करो। चलो चलो। अरे बच्चों ये देखो, यहाँ तो कितने बड़े बड़े पत्थर हैं। चलो चलो। अरे ये देखो बच्चों, हमारा HMT ट्रैक्टर पुल को पार कर रहा है। चलो चलो, ध्यान से ध्यान से। अरे अरे, ध्यान से। देखो देखो बच्चों,
बड़े ही ध्यान से आना होगा। चलो ड्राइवर, ध्यान से पुल को पार करो। अरे ये देखो बच्चों, हमारे एचएमटी ट्रैक्टर ने तो पुल को पार कर लिया। चलो ड्राइवर, अब आगे चलो। चलो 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 चलो। अरे अरे, रुको रुको ड्राइवर रुको। ये देखो बच्चों, यहाँ तो कितनी सुंदर सुंदर ट्रॉलियाँ पड़ी हुई है। देखो देखो बच्चों देखो देखो, कितनी सुंदर सुंदर है ट्रॉलियाँ। चलो बच्चों, हम इनमें से एक अपने स्वराज ट्रैक्टर के लिए ट्रॉली ले लेते हैं। चलो बच्चों, ये ट्रॉली तो बहुत छोटी है, लेकिन बहुत ही प्यारी ट्रॉली है। बच्चों, स्वराज ट्रैक्टर की तो ट्रॉली इधर ये फिट होगी। चलो बच्चों, इनमें से हम एक ट्रॉली ले लेते हैं। चलो बच्चों, हम इस ट्रॉली को लेते हैं और अपने साथ लेकर चलते हैं। चलो चलो, हम स्वराज ट्रैक्टर में फिट कर देंगे। देखो बच्चों, हम तो स्वराज ट्रैक्टर के लिए ट्रॉली लेने आए थे, वो हमें मिल गई। चलो बच्चों, अब हम चलते हैं। चलो ड्राइवर, अब हम चलते हैं। स्वराज ट्रैक्टर में ट्रॉली को फिट कर देंगे। चलो चलो। अरे अरे, ये देखो बच्चों, हम ट्रॉली को ले आए। देखो देखो बच्चों, अब हम अपने स्वराज ट्रैक्टर में ट्रॉली को फिट कर देते हैं। देखो, ये रही बच्चों ट्रॉली। चलो चलो, हम जल्दी से उसमें अटैच कर देते हैं। चलो, ये देखो बच्चों, देखो बच्चों, हम अपने स्वराज ट्रैक्टर के लिए न्यू ट्रॉली ले आए। चलो बच्चों, अब हम चलते हैं। बाय बच्चों, बाय।